अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर अमान है। आज वीडियो बनाने का मकसद एक प्रोडक्ट के बारे में अवेयरनेस देना था और एक हर्बल एक्सट्रैक्टेड प्रोडक्ट है जो आजकल के मौसम के हिसाब से हमारे पास पेशेंट्स अक्सर कंप्लेन के साथ आ रहे होते हैं, जिनमें बलगम की वजह से सीने का जकड़ जाना, खुश्क खांसी हो गई, बलगमी खांसी हो गई, एलर्जी या गले के में खराश वगैरह हो गई। ये सारे मसाइल सामने आ रहे हैं और इसके कोई ख़ास साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है और बच्चों और बड़ों सब में यूज़ हो सकती है। बच्चों के लिए 1 चम्मच सुबह दोपहर शाम, बड़ों के लिए 2 चम्मच सुबह दोपहर शाम। और इसके